नाज़रीन, स्पेस दिखने में जो बिल्कुल ब्लैक और खामोश नजर आती है, असल में यहाँ इतना कुछ हो रहा है जो ना ही हम सुन सकते हैं और ना ही समझ सकते हैं। नासा के प्रोब्स ने स्पेस में कुछ ऐसी अजीब अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिनको सुनने के बाद हर इंसान का दिमाग दंग रह जाता है। नाज़रीन, आज से तकरीबन 44 साल पहले 5 सितंबर 1977 को नासा ने एक स्पेस प्रोब इंटरनल स्पेस के लिए रवाना किया था। ये स्पेस प्रोब वायेजर 1 के नाम से जाना जाता है, जो पिछले 44 सालों से लगातार नासा के बेस स्टेशन से कांटेक्ट में है। नाज़रीन, वायेजर 1 को एक ऐसे मिशन के लिए रवाना किया गया था जहां से उसके वापस आने की कोई भी उम्मीद नहीं थी। ये स्पेस प्रोब डीप स्पेस में 61.5 किलोमीटर पर घंटा की रफ्तार से ट्रेवल कर रहा है और इस वक्त ये हमसे बहुत दूर खला के अंधेरों में तैरता हुआ हमें हमारे सोलर सिस्टम और इस यूनिवर्स के बारे में मालूमात भेज रहा है। और नाज़रीन, स्पेस के इस हिस्से को हम इंटरस्टेलर स्पेस भी कहते हैं। नाज़रीन, 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल होते ही एक दिन नासा के साइंटिस्ट को वायेजर 1 की तरफ से एक ऐसा सिग्नल रिसीव हुआ जो सबके रोंगटे खड़े कर देने वाला था। जब उस सिग्नल को डिकोड किया गया तो उसमें एक ऐसी अजीबोगरीब आवाज थी जो वायेजर 1 ने रिकॉर्ड की थी। नाज़रीन, हमारी दुनिया से करोड़ों किलोमीटर दूर स्पेस की गहराइयों में वो क्या चीज थी जिसकी आवाज ने साइंसदानों के रोंगटे खड़े कर दिए थे। नाज़रीन, ये आवाज अर्थ से तकरीबन 1400 करोड़ किलोमीटर दूर रिकॉर्ड की गई थी और ये एक ऐसी आवाज थी जो खत्म या कम होने का नाम नहीं ले रही थी। नाज़रीन, साइंसदानों ने कई दिनों तक इंतजार किया, लेकिन ये आवाज खत्म तो दूर की बात बल्कि कम भी नहीं हो रही थी। देखते ही देखते 1 साल का अरसा गुजर गया, फिर दूसरा साल और फिर पूरे 3 सालों के बाद इस अजीबोगरीब आवाज की डेंसिटी में कमी आने लगी। ये आवाज वायेजर 1 की 44 सालों की हिस्ट्री में रिकॉर्ड होने वाली सबसे लंबी आवाज थी जिसने साइंसदानों की नींदें तक उड़ा रखी थी। लेकिन नाज़रीन, इस आवाज के अलावा साइंसदानों को एक और चीज भी लगातार परेशान कर रही थी। जिस पॉइंट पर वायेजर 1 ने पहली बार इस आवाज को रिकॉर्ड किया था, पूरे 3 सालों के बाद वो उस पॉइंट से 160 करोड़ किलोमीटर दूर जा चुका था, लेकिन ये आवाज फिर भी वैसी की वैसी ही थी। नाज़रीन, 160 करोड़ किलोमीटर दूर मतलब ये डिस्टेंस इतना ही होगा जितना जमीन से चांद तक के पूरे 4000 चक्कर लगाए जाए। नाज़रीन, खला में इतने ज्यादा डिस्टेंस तक फैली हुई ये आवाज आखिर आ कहां से रही थी? इसी बात ने बड़े बड़े रिसर्चर्स और साइंटिस्ट को चकरा कर रख दिया था। एक बात तो कंफर्म थी कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर कोई न कोई ऐसी ताकत जरूर छुपी है जो इस आवाज की वजह बन रही है। लेकिन नाज़रीन, स्पेस में तो कोई आवाज ही नहीं होती, लेकिन आखिर इसको रिकॉर्ड कैसे किया गया? ये बात हकीकत है कि स्पेस में जाते साथ ही कानों पर किसी भी किस्म की कोई आवाज नहीं पड़ती। हत्ता कि स्पेस वॉक के दौरान एस्ट्रोनॉट्स के बिल्कुल बराबर में कोई धमाका ही क्यों न हो जाए, वो धमाका दिखेगा तो सही, लेकिन उसकी आवाज कानों तक नहीं पहुंच सकेगी। आवाज जिसको हमारे कानों तक पहुंचने के लिए हवा और एटमॉस्फेयर की जरूरत होती है, ये दोनों चीजें ही स्पेस में मौजूद नहीं होती। इसी वजह से स्पेस में किसी भी किस्म की आवाज ट्रैवल नहीं कर सकती। स्पेस में साउंड वेव्स तो ट्रैवल नहीं कर सकती, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स स्पेस में बासानी ट्रैवल कर सकती हैं। बेशक नाज़रीन, हमारे कान इन वेव्स को नहीं सुन सकते, लेकिन वायेजर 1 ने इन वेव्स को रिकॉर्ड करके हमें अर्थ तक भेजा ताकि हम इनको डिकोड करके सुन सकें। नाज़रीन, यही वो अनोखी आवाज थी जो वायेजर 1 ने इंटरस्टेलर स्पेस से जमीन तक भेजी थी। नाज़रीन, कुछ साइंसदानों का कहना है कि ये आवाज स्पेस में मौजूद प्लाज्मा वेव्स के ट्रैवल करने से आई होगी, जबकि कुछ रिसर्चर्स का कहना है कि डीप स्पेस में जरूर कुछ ऐसी ताकतें मौजूद हैं जिनकी एनर्जी की वजह से ये आवाज पैदा होती है। नाज़रीन, वो कौन सी ताकतें हैं, उनकी एनर्जी आवाज रिलीज क्यों करती है, ये सोचने समझने और जानने की काबिलियत हम इंसानों के पास अभी तक मौजूद नहीं है। नाज़रीन, वायेजर 1 अपने एंटीना से ये वेव्स कैप्चर करके उन्हें रेडियो सिग्नल में कन्वर्ट करता है और फिर अर्थ की तरफ ट्रांसमिट कर देता है। बेशक नाज़रीन, ये मैसेज लाइट की स्पीड से ट्रैवल करता है, फिर भी इसको अर्थ पर मौजूद नासा के एंटीना तक पहुंचने में पूरे 21 घंटे लग जाते हैं। नाज़रीन, ये पहली बार नहीं था
जब वायेजर 1 ने हमें कोई अनोखी आवाज भेजी थी। नाज़रीन, इससे पहले भी नासा स्पेस से कई अनोखी आवाजें रिकॉर्ड करने में कामयाब हो चुका है। नाज़रीन, 2007 में भी एक ऐसा वाकया हुआ था जिसने साइंसदानों को हैरत में डाल दिया था। रिसर्चर्स को स्पेस में कुछ ऐसे सिग्नल मिले जो किसी भी तरह से नॉर्मल नहीं थे। खामोशी के आलम में कुछ ऐसी आवाजें आने लगी जो आधे सेकंड में ही गायब हो जाती थी। ये आवाजें सुनकर ऐसा लग रहा था कि शायद कोई एलियन वारशिप लेजर बीम से वायेजर पर हमला करने की कोशिश कर रहा था। नाज़रीन, रिकॉर्ड होने वाली ये आवाजें, जिनको फास्ट रेडियो बस्ट कहा जाता है, कुछ ऐसी थी। नाज़रीन, ये आवाजें सुनकर साइंसदानों को एक बात तो कंफर्म हो गई कि हम जितना ज्यादा डीप स्पेस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, हम उतना ही ज्यादा सवालों में उलझते जाएंगे। रिसर्चर्स का मानना है कि ये रेडियो बल्स ब्लैक होल से या फिर करोड़ों लाइट ईयर्स दूर किसी सुपरनोवा एक्सप्लोजन का नतीजा हो सकती हैं। कई रिसर्चर्स का तो ये भी ख्याल है कि दूसरे प्लैनेट्स में एलियंस हमसे बहुत ज्यादा एडवांस्ड हैं और वो अपनी स्पेसशिप्स को इन रेडियो बस्ट के जरिए चार्ज करते हैं। शायद इनमें चंद रेडियो बल्स हमारे स्पेस प्रूफ से टकरा गई हों या सिर्फ उसके बराबर से ही गुजर गई हों, लेकिन इस अजीब आवाज की असल हकीकत अभी तक किसी को भी मालूम नहीं है। नाज़रीन, ये तो रही वो आवाजें जो नासा ने इंटरटेलर स्पेस से रिकॉर्ड की थी, लेकिन नाज़रीन, ऐसी अजीबोगरीब आवाजें रिकॉर्ड करने के लिए इतना दूर जाने की भी जरूरत नहीं है। हमारे अपने सोलर सिस्टम से भी नासा कई अनोखी और खौफनाक आवाजें रिकॉर्ड कर चुका है। वायेजर 2 जो हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स की रिसर्च के लिए लॉन्च किया था, उसने भी कई ऐसी आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिसने पूरी दुनिया को परेशानी में मुब्तला कर रखा है। नाज़रीन, ये है जुपिटर का चांद जो कि गैनीमेड के नाम से जाना जाता है, और ये है इसकी आवाज जो वाकई आपके रोंगटे खड़े करने वाली है। नाज़रीन, साइंसदानों का मानना है कि ये आवाज ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की है जिनसे पोलर लाइट्स बनती हैं। जिस तरह अर्थ के कई हिस्सों में आसमान पर पोलर लाइट्स नजर आती हैं, इसी तरह सैचरन, जुपिटर और गैनीमेड में भी पोलर लाइट्स बनती हैं। और ये पॉसिबल है कि जो आवाज अभी आपने सुनी वो जुपिटर के मून गैनीमेड में पैदा होने वाली पोलर लाइट्स की कन्वर्टेड आवाज हो। नाज़रीन, अभी तक जो भी आवाजें आप सुन चुके हैं वो किसी और ने नहीं बल्कि नासा ने ऑफिशियली पेश की हैं और उनमें कोई एडिटिंग नहीं की गई। नाज़रीन, सैटर्न जो हमारे सोलर सिस्टम का एक प्लेनेट है, नासा ने यहाँ से भी कुछ अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं। नाज़रीन, नासा का मानना है कि ये आवाज कैसिनी स्पेसक्राफ्ट ने सैटर्न से निकलने वाली रेडियो वेव्स को कन्वर्ट करके भेजी है, और ये भी शायद सैटर्न में मौजूद पोलर लाइट्स का ही एक सबब हो। नाज़रीन, वायेजर 1 जो पिछले 44 सालों से जो हमें आउटर स्पेस की फोटोज और इंफॉर्मेशन फ्राहम कर रहा है, नाज़रीन, दुख की बात यह है कि अनकरीब हम उसको हमेशा हमेशा के लिए खोने वाले हैं। नासा का कहना है कि वायेजर 1 के पास सिर्फ इतनी पावर मौजूद है कि वो अपने 1 या 2 सालों तक हमसे कांटेक्ट में रह सकता है। उसके बाद हमारे पास उसकी ये सिर्फ फोटोज ही बाकी रह जाएंगी। उम्मीद है नाज़रीन आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।